पहली चीज़, ये जो कार्ड है ये वाईफाई कार्ड है, ठीक है। और मैंने तुम्हें लास्ट टाइम भी बताया था कि ब्लैक वाइट नॉर्मली कोई ना कोई इन पे इंडिकेशन होगा जिससे पता चलेगा कि कहाँ पे लगाना है। तो जैसे इस पर देखते हैं, ऐसा तो कुछ दिख नहीं रहा है सर। इसमें न्यूज़पेपर चिपका हुआ है हाँ, वही खोल रहा हूँ। इसमें तो ए लिख रहा है, इसमें बी होगा फिर नहीं, 1 या फिर 2 मेड इन समथिंग वाइट ब्लैक कुछ। इस पे कुछ और। भाई पीछे आ जा। तो भाई इस पे कोई वो साइन नहीं है, ठीक है। सर मैं एड्रेस तो है इसमें कम से कम। नया एड्रेस है, लेकिन ये जो कार्ड है ये नया इन्होंने चेंज करा है बीच में। जो बाय डिफ़ॉल्ट आता है उस पर साइन होता है, इनके ये बीच में चेंज हुआ है। ठीक बड़ा है, नया सा लग रहा तो अब याद रखना, इधर वाइट आएगा इधर ब्लैक आएगी। है। ब्लैक एंड वाइट है सर। ये रैम है, राइट में सर वाइट है और लेफ्ट में मैं याद रख लूँगा आपको। वीडियो बन रही है। ये रैम है, ठीक है। दोनों तरफ से, इधर से मैं इसको ऐसे पुल करूँगा, इधर से ऐसे अपना ऊपर आएगी, फिर मैं तिरछा इसको निकाल लूँगा। एक ही रैम लगती है। 2 GB लगा रखी है। इसमें 2 स्लॉट है रैम के, मतलब कि लगभग 16 GB तक, 2 8 GB की रैम लगा के मैं इसको बढ़ा सकता हूँ। इन्होंने एक ही लगाई हुई है 2 GB की, तो एक ही रहने दो। अब इसके अलावा ये खोलते हैं कि ये किस चीज़ का है। हार्ड डिस्क का कौन सा? हिताची की है हिताची 5400 RPM जो इसकी स्पीड है, राउंड पर मिनट। SATA हार्ड डिस्क है। कैपेसिटी का है इसकी, कैपेसिटी का है मुझे नहीं दिख रही, किसी को भी नहीं दिख रही। सर स्टिल आई एम सर्चिंग। नहीं दिख रही मेरे को भी। मैं पहले बोल रहा हूँ सर, अंदर से चेक करने वो के नहीं लिए। दिख रही जॉब। आप तो चेंज भी नहीं कर सकते। सर निकाल के देखो। अभी वो खुल इधर जाता से है। उठेगा सर। हार्ड डिस्क खुल जाते हैं अभी तो। इसे कहते हैं हार्ड डिस्क। ये कितने है? बस कैपेसिटी तो इसकी पता ही नहीं चल रही। ये 80 GB। चुराई हुई है। 80 GB लिखा हुआ है, बाकी ऑन करके भी देखेंगे। नीचे लिख रखा, देखा धोखा। आप सबने यहाँ पर देखा, ये चाइना वाले धोखा ही देना चाहिए। वो बंदा जो ओपन करेगा, चेक करेगा, उसे प्रॉब्लम पता चल जाएगी। अगर उसके पास वो सामान वहीं पड़ा होगा ठीक करने का, तो बोलेगा भाई ठीक है, मतलब 1-2 घंटे बाद दे दूंगा। अगर नहीं पड़ा होगा तो 2-3 दिन बाद, अगर उसे पता बहुत। नहीं तो सर उनके पास और भी वो सामान पड़ा रहता है काम करने के लिए, और भी लैपटॉप है। सर नहीं क्या? कुछ लोग तो जुगाड़ और भी करके- उनके पास काम पड़ा रहता है लैपटॉप बनाने वाला। हाँ, तो हमेशा पड़ा रहेगा जब वो काम करेंगे नहीं तो काम पड़ा ही रहता है। दीपक सर, हाँ ज़्यादातर कस्टमर तो ये बोलते जाके मेरा कंप्यूटर खराब हो गया है। हाँ, ऐसा बना। अच्छा, तुमने कैसे पता खराब हो गया? खराब हो गया। सर आपने ये स्क्रू नहीं खोला। रुक जा भाई, वो देखेंगे भी खुलेंगे या नहीं खुलेंगे। हीट मार रहा हूँ। ये पकड़। जैसा कि आप देख सकते हैं कीबोर्ड खुलने। पता नहीं कौन सा, एक ही बात है। अजीब से कोड है। इसमें तो समझ में नहीं आ रहा, देखिए। सर फर्स्ट टाइम खोल रहे हो कितनी बार खोलते हो? सर बटन निकालेंगे। मुझे भी यही लगा। चापर लाना पड़ेगा लग रहा कोई है। बात नहीं। जॉब तो मेरे पास चिपका दूँ? रुक यार, देखते हैं। पतला है, इससे तो पतला ही है। फिर मैं बैग में से चेक करने से निकालो। ऊपर वाली छोटी वाली चैन में होगा। पुराना मॉडल है, ये भी देखना। फिर लड़की से ये पूछ रहे थे अलर्ट हुए ना है पूछना प्लान हो डिबेट का इनको कर रहे हो फिर। रैम का है भाई। ओह वाह, ये रहा पंखा। वैसे एक बार वो दिखाइए। सर इस पे भी टिप मार के काम चला इसका जाएगा। कोड समझ में नहीं आ रहा है कौन सा। ये खराब हो गया है। नहीं ऐसा जुगाड़ चल रहा है। ये जुगाड़ मुझे फैन को चिपका रखा है। कहीं फैन भाग ना जाए इसमें से निकलता है। जैसा कि आप देख सकते हैं इस वैन की कंडीशन बहुत ख़राब हो रही है। जो मुझे मस्ती कर डस्ट भी दिखाओ सर। इसे कहते हैं डस्ट। सर उनकी बाइक के बाल भी है। वाइफ के बाद भी है। सर ये क्या चीज़ है? रैम। यहाँ रैम के स्लॉट है। और ये क्या बताया था सर? ये वाईफाई कार्ड।
वाईफाई कार्ड तो ये हार्ड डिस्क का है। ये हार्ड डिस्क का है। देखो ये अच्छा। पोर्ट है उसका, ये किस चीज़ का पोर्ट है? ये उसका डीवीडी उसका डिविडेंड। डीवीडी राइटर। पर ऐसा पोर्ट मैंने पहली बार देखा भाई। अच्छा पहली बार। ऐसा मत बोलो वीडियो बन रहा है। ऐसा मत बोलो वीडियो बन रहा है, बच्चों पे गलत इफेक्ट पड़ेगा। दिखाना एक बार, जैसा कि आप देख सकते हैं टेढ़ा करके भी टेढ़ा करेगा ऐसे बोलेगा। ये गायब हो रहा है। ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं बना रहा है, देखने में बोर हो जाएगा। डिस्प्ले क्या करूँ, पुश करूँ? सर माइनस वाला लो, माइनस वाला लो। दो माइनस वाले से बंदे टूटेगा। एक सेकंड वो कहाँ है, स्क्रू ड्राइवर कहाँ है? वाला चलो धक्का मार दो ऊपर से, एक तो करो। चटकने की आवाज़ आ रही है। हाँ, चटक गया। यही दिक्कत दे रहा है, अब पता लग गया ना सर। सर ये इजीली जाता होगा, दूसरा तरीका होगा। इजीली नहीं जाता है, ऐसे निकलना भी नहीं। ऐसे करो अब डालो। दूसरा देखो सर। ये बैटरी है इसकी। सर ये क्या चीज़ है? तो नहीं होगा ये स्पीकर स्पीकर कोई वायर लेके आइयो। और देखे लो वो जो कल जैसा कि देख रहे हैं हम। अजय का है, अजय लैब में पतली सी एक तार है जो कल मैं अजय को पकड़ा रहा सर ये साटा ही पटा है। साटा है। ये भी टेप तो है, ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो। मतलब किसी ने खोला है ना बीच में, तो उस बंदे ने टेप लगा दी। मैं वही तो बोल रहा हूँ, किसी ने खोला। इसका काम बता रहा हूँ, फैन है यहाँ पे क्या, उसने बस जुगाड़ करने के लिए चिपका दिया। उसने करना क्या चाहा है, फैन है, फैन हीट को बाहर निकालेगा, इसका बाहर वाला वेंट ये है, यहाँ से हवा बाहर आएगी, तो इधर से ही फैन इधर को हवा मार रहा है, यहाँ पे बीच में खाली जगह है, खाली जगह के इधर उधर हीट ना जाए, इसलिए उसने ऊपर से ही लगा दिया ताकि वो आर पार हो जाए हवा। इस तरह कुछ नहीं करा उसने इस टेप से, और जगह जगह पे उसने टेप इसलिए लगा रखी है तारे ऊपर नीचे ना हो ज़्यादा। प्रोसेसर इसके नीचे है। प्रोसेसर हाँ सर इसमें साउथ और नॉर्थ ब्रिज और साउथ और नॉर्थ बीच में दिख रहा है इसमें। अच्छा वो आपने सही बताया। देख तो मुझे भी नहीं लगा। साउथ बीच और नॉर्थ बीच देखिए यार, यही कहीं होता है सामने ही बड़ा बड़ा। ये तो प्रोसेसर का हीट सिंक है और वो है ये सर वो है क्या लॉजिक कार्ड, सॉरी वो ग्राफिक कार्ड भी नहीं है। पता नहीं। 80 GB की हार्ड डिस्क लगी है, आपसे उधर ग्राफिक कार्ड होगा। स्पीकर है सर, स्पीकर है, स्पीकर है भाई ये टाणा टाणा ये स्पीकर है। उसमें कचरा है। गाना आता है। ये देख ले, इधर तो पोर्ट लगे हुए हैं, उनके लिए कनेक्टर है, एक USB होगा, बाकी क्या पता। बाकी दो उसके यहाँ एक माइक एंड। जैसा कि आप देख सकते हैं इसे स्पीकर का ठीक है सर। अब ये तो इसमें ढूंढना पहले कनेक्ट कर लो ना, लास्ट से मोबाइल दब रही है। अच्छा अब हार्ड डिस्क लगाए हैं। पहले तो रैम बजा। पहले सर ये वायर लगाया। देखो उधर से बैठ गए। हाँ सर बैठ गया। सर बैठ गया है। सर बैठ गया। स्टूडेंट ये लो ये लो। दूसरे के लैपटॉप खोलने से पहले अपने बैंक अकाउंट में 40-50 हज़ार रुपये रखे। काय को अगर खराब हो जाता तो कस्टमर को देने पड़ेगा। क्या हाँ, और चाहे फिर वो बाइक का टायर हो या गाड़ी का टायर हो, उसमें भी यही चीज़ होनी चाहिए। सर ऐसा क्यों करते हैं? ताकि वो अनइवन ना हो, ऊपर नीचे हिलता रहेगा डायगोनल नहीं तो। लगाओगे तो अच्छे से लगेगा, पर मतलब बैलेंस गाड़ी का टायर पे चला। बीच वाले सबसे मेन बात, बीच वाले सही से बैठ जाएंगे। आज की गाड़ियों में जब सर्विस होती है उसके बाद तो टायर गिर जाते हैं।
साइड से घिसना शुरू हो जाता है। हाँ पता नहीं क्या है। अपन घिसते हैं तुरंत फोन जोड़ने की कोशिश करूँगा। देख सर ये हार्ड डिस्क कैसे लगा है सर? पहले खोलने के लिए तो मिले तो सही उधर से हो गई एक बार सर ओपन कीजिए तो इसको कैसे? खोलने के लिए सर इसको ओपन कीजिए तो एक बार। लैपटॉप मिले तो ना भाई इसको ओपन करना है इसको। वो तो मैंने पहले ही बोला था कि ले ही हो। हाँ एक बार ओपन करना। सर कैसे लगाए हैं इसको? पुश किया, हाँ। उसका उतार दिया, बाहर आता है। ठीक है। पहले कार्ड लगाया कि तो फिक साइड में लगाएगा। अच्छा इसको लगा उस पर दबा। इसकी वाली रैम किसी ने चुरा ली। सारा डेटा बाहर सर रैम ये भी हाँ, किसी ने सर। किसी ने चुराई, मिल लगा गई। रहे हैं, लगा रहे हैं। रैम चुरा सब पेज यही गिरी हुई क्या? भेजने लगे हुए थे अंदर। इसके अंदर एक ही था वो जब लगा पता रहे तो आप पूछ देख क्यों सकते रहा हैं है इसमें एक छोटा कटा है। खाचा कहते हैं उसको, खाचा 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 क्या है खाचा खांची। सर मैं पेज के डाल रहा है ये। भाई राम दिखा रहा हूँ ये हैं। कटा और है। हाँ, इस तरफ से नहीं पकड़नी होती है, पकड़ के भी हाथों में गंदगी लगती है, तो ये चीज़ हम बार बार रबड़ से भी तभी साफ करते हैं। अच्छा इस पे जो गोल्डन है ना, पेंस की तरफ से नहीं ये पकड़ते। इन पिन को पकड़ना नहीं होता है, साफ करना होता है, और ये इनको यही मेन है। इसको रबड़ से करा कर करना हो तो ठीक है सर, अब से ऐसे करूँ। हाँ। क्या हो गया, नई रैम तो आई लग गई। ठीक है सर। इसी बहाने नई रैम तो आई। सर इसको पुश कर देते हैं क्या लगा? सर ये बहुत छोटा सा लोग रैम ना करो दस्ते में तोड़ दिया करो फिर भी जाया करो इतना छोटा कि आपसे लग भी नहीं रहा। इसी बहाने और रैम आएंगे सबकी रैम अरे लाओ सर, मैं कहता हूँ अपने छोटे छोटे बच्चों वाले आते हैं। कहाँ सीधी बात है, कस्टमर को बहुत पागल हो जाता है। कस्टमर तक से मत कहाँ से आना है? मैं खराब है कोई बात नहीं, मैं सही करके दूंगा। पैसे लगा तू, मैं सही करके दूंगा तेरे को। अब दो यहाँ के लिए नेट है ना। लग गया। फाइन। जैसे कि ये नेट भी लग चुका है। जैसे कि आप देख लो कि ये नेट बिल्कुल अलग। सर देखिए हिलने का। क्या जब वो लग चुका था हिलेगा क्यों सर कल की बारिश में मिलेगा तो कल की बारिश में बन रहा है। कल की बारिश में